हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल खमागनी व्लॉग पे। आज मैं आपको कैमरे के रिलेटेड कुछ बताना चाह रहा हूँ कि कैमरा रिपेयरिंग के लिए राजस्थान में सबसे बेस्ट कैमरा रिपेयरिंग सेंटर कहाँ पे है, तो मैं आपको ले चलता हूँ वहाँ पे। साथ में बने रहिए। अभी मैं हूँ हाईवे NH2 जो कि जोधपुर से पाली की तरफ जाता है, तो साथ में बने रहिए।
रोहित आ चुका है, तो हमने सोचा यहाँ पर जो फेमस मोगर की कचौरी है उसका नाश्ता कर लेते हैं। फिर यहाँ से हम आगे से राइट लेंगे जो कि आहोर की तरफ रास्ता जाता है। आहोर जो कि जालौर डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है, जो कि रोहित से लगभग 85 किलोमीटर है।
खेती करते हुए भी दिखाई दिए, और साथ में जो भी गाय, बकरी, भैंस, भेड़, जो पालक, जो चरवाहे होते हैं वो भी सड़कों पे नज़र आए। तो बहुत ही सुंदर वातावरण में रोड से आउर की तरफ जाते हुए बीच में जो गांव आते हैं, जैसे कि लास्ट गांव आया था भादरा जून और जैतपुर, बस्सी, ऐसे कुछ गांव हैं। तो बड़े ही सुंदर है यहाँ पर, और यहाँ की जो गायें भी है तो उनका भी एक अलग ही आकार है। ऐसी गायें आपको इस साइड ही देखने को मिलेगी। फाइनली दोस्तों हम आहोर पहुंच चुके हैं, और जल्दी मैं आपको बेस्ट कैमरा सर्विस सेंटर मेरे हिसाब से राजस्थान के अंदर, जो कि आहोर के अंदर है। मैं भी यहाँ लगभग 10 सालों से आ रहा हूँ। जब भी मेरे को कभी इस कैमरे की रिपेयरिंग या सर्विस की ज़रूरत होती है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये शॉप आपको मिलेगी आहोर बस स्टैंड वाली गली में, तो उसमें आपको टर्न लेना है। उसके बाद में आपको 8 से 10 दुकानें के बाद में आपको राइट साइड में दिखेगी, जिसका नाम है विश्वकर्मा इलेक्ट्रॉनिक्स। तो मैं आपको ले चलता हूँ वहाँ पर। विश्वकर्मा इलेक्ट्रॉनिक्स ये अपनी सेवाएं दे रहे हैं लगभग 1980 से। तो मेरे हिसाब से राजस्थान के अंदर सबसे बेस्ट कैमरा रिपेयर यही है। और मैंने जब से फ़ोटोग्राफी का काम भी सीखा है तो मैंने यही सुना कि आहोर के अंदर जो कैमरा रिपेयर करने वाला जो मैकेनिक है वो सबसे बेस्ट है। और मैंने ट्राई भी किया है। जब भी मैं यहाँ अपना कैमरा सर्विस रिपेयर, तो मेरे को बिलीव रहता है कि यहाँ जो मैकेनिक है वो हमेशा कैमरे को अच्छे से जांच परख कर, और उसका जो सर्विस चार्ज भी होता है ना, वो भी बहुत वाजिब होता है। तो मेरे हिसाब से राजस्थान के अंदर सबसे बेस्ट कैमरा रिपेयर विश्वकर्मा इलेक्ट्रॉनिक्स है। तो आइए ले चलता हूँ आपको विश्वकर्मा इलेक्ट्रॉनिक्स। जब कभी भी आपको कैमरे की सर्विस की ज़रूरत हो तो इनके नंबर है, जो कि इनके जो बोर्ड पे लगे हुए हैं, आप वहाँ कांटेक्ट करके उनसे अपॉइंटमेंट लेके आप कहीं से भी जा सकते हैं। और मेरे हिसाब से ये आपको अच्छे से कैमरे की सर्विस करके देंगे। और आपको ये जानकारी कैसी लगी तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।